बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शाहनवाज है। आज मैं आप थोड़ा सा आपको गाइडलाइन दूंगा माइक्रोवेव के मतलब कि माइक्रोवेव में मैनुअल कौन सा माइक्रोवेव होता है, टच माइक्रोवेव कौन सा है, सिंपल गर्म करने वाला माइक्रो कौन सा है, ग्रिल वाला माइक्रो क्या है, उसमें क्या डिफरेंस है, क्या फ़र्क है। देखिए, अगर आप देखते हैं मैनुअल माइक्रोवेव तो जैसे कि हायर का पड़ा हुआ है, ये 20 लीटर का माइक्रोवेव है हायर का। इसमें आपको सिर्फ ओनली गर्म करने के लिए यूज़ होता है। इसमें खाना गर्म कर सकते हैं और ये मैनुअल माइक्रोवेव में नाप से होती है, नाप से आप जो है इसका टेम्परेचर इसको आप सेट कर सकते हैं। फिर इसी तरह ये आपको डॉनस का माइक्रोवेव नज़र आएगा, इसके ये बटन आ जाते हैं। ये ग्रिल वाला माइक्रोवेव है। ग्रिल वाले माइक्रोवेव के अंदर आप खाना गर्म भी कर सकते हैं और पका भी सकते हैं। ग्रिल वाले माइक्रो में क्या फ़र्क है मैं आज आपको ये बताता हूँ। आप थोड़ा सा आगे यहाँ पे ये जो है इसके ऊपर ग्रिल्स आ जाती है, इसका फीचर आ जाता है ग्रिलिंग करना। ग्रिलिंग में ये है कि आप माइक्रोवेव आपका गर्म में भी यूज़ होगा, प्लस अगर आप रोस्ट वगैरह करना चाहते हैं तो इसके लिए आपका ग्रिल वाला माइक्रोवेव यूज़ होगा। ये है डॉलर्स का 20 लीटर का, ये हायर का 20 लीटर का। ये मैनुअल ओनली गर्म करने वाला है। ये है कुकिंग वाला, इसमें गर्म भी आप कर सकते हैं, इसमें आप कुकिंग भी कर सकते हैं। ये डॉलर्स का माइक्रोवेव है। अगर हम प्राइस की बात करते हैं, जो हायर का माइक्रोवेव है 20 लीटर का, इसकी मार्केट में 18,900 प्राइस है और तकरीबन डिस्काउंट करके जो है 17,500 तक, 17,000 तक आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है। और अगर आप ग्रिल वाला माइक्रोवेव देखते हैं डॉलर्स का, तो ये 20 लीटर का साइज़ है। इसमें दोनों फीचर है, गर्म भी करेगा और आपका कुकिंग भी करेगा। और इसकी जो मार्केट प्राइस है वो 26,500 रुपये है, तो ये डिस्काउंट करके आपको 25,000 रुपये तक का आपको इजीली मिल जाएगा। देखिए, आज थोड़ा सा मैंने आपको माइक्रो के मुताबिक बताया। मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए आप मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को शेयर करें, तो इंशाल्लाह ताला आपको मज़ीद माइक्रो की फ़ीचर, फंक्शन और डिटेल आपको बताएंगे। बहुत शुक्रिया।